इंग्लिश पढ़ने का बेसिक रूल देखिए क्या है। यदि किसी वर्ड में ए उसके बाद कॉन्सोनेंट आए उसके बाद ई आए तो ए का उच्चारण ए होता है। जैसे देखिए क्या है, ए है, कॉन्सोनेंट है, ई आया तो उसका उच्चारण क्या ए होगा। जैसे टी ए के ई, टके नहीं टेक, टी ए के ई टेक। उसी प्रकार एम ए के ई, मेके नहीं मेक, एल ए एन ई, लेने नहीं लेन, एस ए एम ई, से में नहीं सेम, एम ए एल ई, मेले नहीं मेल, एफ ए के ई फेक, टी ए एल, इसका क्या होगा आप लोग बना करके कमेंट करें। जैसे और आप अंग्रेजी लिखना पढ़ना और बोलना सीखना चाहते हैं तो अभी इस पेज को फॉलो कर ले और चैनल पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरा वीडियो आप तक पहुंच सके।